हेलो दोस्तों एंड वेलकम टू द चैनल। दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आपके व्हाट्सएप में जो एसएमएस आने पर जो नोटिफिकेशन साउंड बजता है, अगर वो नहीं बज रहा है तो वो क्यों नहीं बज रहा है, आज इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लीजिए। और दोस्तों व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद आप ऊपर में एक 3 डॉट का ऑप्शन देख पा रहे हैं, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपको जाना है यहाँ पे ये जो एक सेटिंग्स का ऑप्शन है इसके ऊपर। तो सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन देख पा रहे हैं, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एकदम ऊपर में एक चीज देखने को मिल जाएगा, वो है कॉन्वर्सेशन टोन। हो सकता है कि आपके फोन में ये ऑफ हो, तो इसके लिए आपके व्हाट्सएप में जो भी एसएमएस आ रहा है उसका कोई साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको इसे ऑन कर देना है। तो दोस्तों अगर आपके व्हाट्सएप में एसएमएस का कोई साउंड नहीं आता है तो दोस्तों आप ठीक इसके नीचे ही एक नोटिफिकेशन टोन का ऑप्शन देख पा रहे हैं, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपके फोन में जितना भी नोटिफिकेशन का साउंड है वो सभी यहाँ पे आ जाएगा। दोस्तों हो सकता है कि आपके फोन में ये जो एक ऑप्शन है नन का, शायद हो सकता है कि ये आपके फोन में सिलेक्ट हो, तो इसीलिए आपके व्हाट्सएप में जो एसएमएस आ रहा है उसका कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से कोई भी एक जो साउंड है वो आपको चूज कर लेना है। फिर भी दोस्तों अगर आपको यहाँ पे कुछ सॉल्यूशन नहीं होता है तो आप अपने फोन के सेटिंग्स में आ जाइए। सेटिंग्स में आने के बाद आप यहाँ पे एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देख पा रहे हैं, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने फोन के साउंड का जो वॉल्यूम लेवल है वो आप देख पा रहे हैं। हो सकता है कि आपके फोन में ये जो वॉल्यूम लेवल है वो एकदम लो हो, तो आपको क्या करना है कि ये जो वॉल्यूम लेवल है इसको आपको एकदम हाई कर देना है। तो दोस्तों ऐसे करने से इसके बाद आपका व्हाट्सएप में जो एसएमएस आएगा उसका साउंड जरूर आएगा। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।